दोस्तों, क्या आपका फ़ोन असुरक्षित अवस्था में है? क्या आप इसे सुरक्षा देना चाहते हैं? तो बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। मैं आपके लिए एक ऐसा एप्लीकेशन लेके आया हूँ जो आपका फ़ोन को पूरी तरह सुरक्षा दे सकता है। दोस्तों, अगर कोई भी आपका फ़ोन को भी टच करने का ज़रूरत करेगा तो झट से वो पकड़ा जाएगा। दोस्तों, मेरा नाम है विजय और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फ्रेशर ट्यूब। दोस्तों, अगर अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा तो वो वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचता रहेगा। तो चलते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये है ओ एप्स डोंट टच माय फ़ोन। तो चाहे तो आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, ओ एप्स मेरा पास पहले से है, इसीलिए मैं इसे ओपन करके दिखाता हूँ। मैंने इसे ओपन कर लिया हूँ। देखिए, यहाँ पे लिखा है प्रोटेक्शन नॉट एक्टिवेट, पुट योर फोन इन फिक्स्ड प्लेस एंड प्रेस द एक्टिव बटन। तो यहाँ पे देखिए सेटिंग्स का ऑप्शन है। यहाँ पे देखिए मैंने इसे ओपन कर लिया हूँ। यहाँ पे जो देखिए पिन लिखा है ना, वहाँ पे पिन को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों, यहाँ से मैं पहले से एक पिन दिया था, तो मैं आपको एक नया पिन जनरेट करके दिखाऊंगा। तो चलते हैं, देखते हैं पिन। तो हम एक नया पिन देंगे यहाँ पे 1 2 3 4। मैंने पिन दे दिया है। देने के बाद यहाँ पे देखिए राइट का सिंबल है, तो मैं यहाँ पे डन कर लूँगा। अगर आप चाहेंगे तो यहाँ पे ढेर सारे टोन है, चाहे तो आप इसे आपके जो मन है वही दे सकते हैं टोन। यहाँ पे मैं ये वाला देता हूँ और इसके बाद ये एक्टिव हो गया है। ठीक है। अगर आप मैं ये फ़ोन को अभी टच करूँगा, टच करने के बाद क्या होता है देखेंगे। देखिए देखिए टच करने के बाद ये अलार्म एक बजता है। ऐसे ही बजता रहेगा अलार्म जब तक मैं ये पिन ये इसमें देखिए, जब मैं वो पिन इसमें पुट नहीं करता हूँ वो तब तक बजता रहेगा। फिर से ट्राई करते हैं, देखते हैं। एक्टिव कर लिया हूँ। अभी मैं फिर से टच करूँगा, देखता हूँ, देखेंगे क्या होता है। तो दोस्तों, आपने देखा कि मैं जब तक वो पिन पुट नहीं करता हूँ उसमें, तो वो अलार्म बजता ही रहता है। जब मैंने वो पिन उसमें पुट किया तो वो बंद हो जाता है। तो दोस्तों, इस तरह आप अपने फ़ोन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आप खुद भी वो एप्स प्ले स्टोर से डाउनलोड करके अपने फ़ोन को सुरक्षा दे सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो
प्लीज़ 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 इसे शेयर करना और लाइक भी कर देना।